हेलो जी, राम राम सा, जय श्री कृष्णा। शुभ दोपहर और टाइम है दोपहर को, और दोपहर के 3 बजे। तो 3 बजे तो माँ घर पर है वो नहीं, सारो काम एक हाथ करना पड़े। और माँ बाप की जिंदगी में कितनी अहमियत तो है भाई, वो तो माँ कुडे रहे हमेशा। और बीच में कभी कभार छोड़ डन जाए नहीं जिना तो की हालत हुए के नहीं हुए बा। आज उदान सुनाऊ मेरे मौके की हालत हुई है। तो माँ मतलब मंगलवार के पीर गया और कल आई रहा अकेले रहनी, और घर को सारो काम अकेलो कर लूँ। और 3 बजे स्नान करना यूँ तो थे भी हो सबको माँ घरे वनी दरवाज दरवाजो दरवाजो बंद हो गयो कमरे में। तो माँ घरे है वो नहीं, बस गुड्डू ने नहीं रहना। और माँ गया है पीर। तो माँ तो 7 महीनों पीर गया है। और 7 महीनों गया है तो भी यूँ लागे मको 2 4 दिन पास आवे तो ठीक रहे। और माँ आगे भी मतलब बुर्जियों दो ही है कोई नहीं। तो वे भतीजों बुआ ने फोन करे बे वो होता ही करने बुआ थी वो होता ही करने, तो हमें हेंगो होता ही कर ले। और सच बताऊँ ने जी के माँ नहीं है बोन बो में तो मतलब बोंग जीव जोने और बोंग आत्मा जोने कितनी मतलब परेशानी हुए। और मेरे तो एन सासू माँ एन तो माँ ही बड करे, क्योंकि मैंने इतो सपोर्ट मांगो सासू मांग मिलियो नहीं तो मम्मी को मिलियो नहीं। तो माँ एन तो घरे वनी मेरे कॉम में लेट बनी तो भी थोड़ा बहुत मन डांट देनी हूँ सोचू मन हाको कर दिनो तो थोड़ा हमें भी बोल लो। हमें मतलब गाली गलोच नहीं पर के दो माँ करो और ठीक क्यों हाको करो। और हमें घर घर में है तो सारो काम मेरे माता उड़े। वैसे दादाजी ये थोड़ा बहुत गुड्डू रखे आपको कम करे। और कॉम बढ़ावनी कोई नहीं है तो रात की 11 12 बजे नींद आवे, बहुत जतन करने के बाद भी नींद आवे, क्योंकि नींद आवे कोई। और सुबह है ना 5 बजे 4 बजे आँख खुल जाए 6 बजे। और मतलब अभी दिमाग में होशन कर लो न भाई माँ घर हुए सुबह उठना 7 6 बजे तो उठी जो कोई नहीं गाड़ी से हाथ यूजी। और हमें माँ घर नहीं है तो अपने आप ही मतलब एक दिन टेंशन ही टेंशन रहे, क्योंकि माँ घर पर है कौन भाई काम करना पड़ी घर को। और मेरे मुँह तो इतनी उड़ी है परेशानी समझ परेशानी ये परेशानी ही परेशानी है कोई मतलब हल है कोई परेशानी। और माँ आ रही तो माँ बोलो आप काम पूरा कर ले आप वो। और मेरे काम मेरे पड़ रही तो मन ने सो रही भाई होम कर ले। और माँ घरे कोई टेंशन नहीं है। और माँ मांगी तो अहमियत संतों ने दियोनी हुए कितनी हुए। और कि माँ मेरे सासू मांगी 4 भाई बहन है तो अंग छोटा थकोंगी माँ गिवरी तो ए बहुत है कठिनाइयों का समस्याओं का समाधान दिखो। और छोटे छोटे टाबरों की माँ तो 1.5 साल 2 साल की थी या इतनी उम्र ही। और माँ एक छोटा भाई है मैं सिर्फ 12 महीनों या 11 महीनों का हाँ छोटा। तो बन माँ ने तो स्ट्रगल देख उड़ा है जिंदगी में, बहुत सारो कष्ट उठा उड़ा है। और पहले के टाइम में पानी भी हो तो दूर दूर तक, और ट्रेन में पानी आता तो एक घड़ा लेन जाता भाई तू ट्रेन में आतो पानी। फिर भाई कोई भाई तू वाला वीडियो देखो तो पहले के टाइम में आतो कि नहीं आतो माँ ने घड़ा लेन जाता खिचड़ियों में सड़ लूंग लाता गयो नीर। और घी कर हाथों बिलोणो कर घी बेसन पासा आपके पापा डोडा पीता तो तीजे दिन किलो घी तीजे दिन किलो डोडा। तो पहले टाइम 1 किलो घी 1 किलो डोडा मिलता। और हमें तो डोडा महंगा उड़े, क्योंकि भाई पहला की अलग टाइम हो हमें अलग टाइम है। तो माँ तो पूरी जिंदगी बहुत ही कष्ट उठाउड़ो है और देखुड़ो भी है जिन अभी तो टाले रोम गए नहीं देखो। और तो भी 2 दिन मार घर है कोई 4 दिन हो गया पीर गया अपना तो भी एक दिन घर लागे उनो उनो भाई माँ बिना तो नहीं कहीं कॉम पूरा हुए कौन, मतलब सुबह लेन शाम तक पूरा कॉम हुए कौन। और ये उब भी नहीं रही टाबर है कौन करे स्कूल की उड़ा है। और गुड्डू है तो एक हैंग दिन तले ही तले रोए ही रोए। सच बताऊँ तो अब घर तो मोटो दिखे घर में हूँ एकली हूँ। और दादाजी तो बाहर रेस्ट करे और एक लो घर में यूं बुरानो कितो अंजो लागे। और मान में सस बुआ दी गई हो कोई मारे माँ बेटी की तरह रिश्तो है मतलब हर कोई बात हो तो माँ नु शेयर करूँ और माँ भी कोई बात हो तो मन शेयर करे। मतलब मैं
कोई होती नहीं, कोई ननद भाभी का रिश्तो है अलग हो जो मार मांग ससु बहू का रिश्तो है, क्योंकि मेरे हगी ननद तो है को नहीं एक हवे क्या पर। और माँ मन की बात मेरे आगे शेयर करे और हूँ भाई मेरी कोई बात हो बमान शेयर कर दो। और मेरी जेठानी जी है तो बे मांगू तो निकल रूट रखे थोड़ी बात हर कोई बात है हंसी मजाक वाली माँ आगे कम करया करे। और मन ने भी कदी कदी डांटे के तू थोड़ा के माँ बुढ़ा है तू लाज राख ले मांग के उम्र को लिहाज कर ले। पर मैंने कहीं नहीं सर माँ मैंने दिल वगैरह लगे वो मुंडे को दिमाग को दिल आत्मा को इतनी माँ मैंने मतलब माँ तो माँ ही है बस, माँ शब्द आगे कोई यही कोई दुनिया है ना। तो माँ शब्द आगे कोई शब्द है को नहीं। और माँ जब प्यार करे जब कमेंट लाइक और वीडियो ने शेयर करना बिल्कुल में मत भूलियो। और माँ तो हैंगी प्यार करे कोई कड़ी हो जे माँ जो प्यार नहीं करे। और कितनी कितनी हुनन में आओ वहाँ पे हमारे देखो हर घर में टीवी लगुड़ा हर घर मोबाइल है तो हमारे देखो बुढ़े मैं तो हाथ बेटियों कर दियो बहुओं कर दियो बेटियों कर दियो तो बिल्कुल भी मत करियो। और बेकिंग है तो हैंग दुनिया के माँ बाप नहीं है जगहों में माँ बाप बहु दिलो प्यार करियो। और हाउ ने हाउ नहीं माँ मोहन मतलब थारे हाथ रहे या थारे बड़े जेठ या देवर हाथ रहे तो भी माँ ने थी माँ मोहनियो तो हैंग है नहीं तो माँ बिना कुछ नहीं है। तो आज की वीडियो तो ही मोटो हो जी करूँ अट्टी समाप्त मिलेगा कल नई वीडियो में तब तक के लिए बने रहे। और माँ से प्यार करने वाले लाइक कर दीजिए मेरे वीडियो को।